بسم الله الرحمن الرحيم يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد ولعن أعداءهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين يا مدبر الأمور ويا باعث من في القبور ويا مجري البحور ويا ملين الحديد لداود عليه الصلاة والسلام ربنا افعل بنا ما انت اهل ولا تفعل بنا ما نحن اهل بحق محمد وآله الاطهار يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما احمني يا الله नज़ीलों का है सो मत्ता जहत रेकाबी व ज़ैफ़ों का है सो कुंतु मिनल बिलाद या साहिब अल असर व ज़मान अदरिकनी वला तुहलिकनी बेहक़ उम्मिक व जद्दतिक सय्यदत निसाइल आलमीन या रब्बल हुसैन बेहक्किल हुसैन इश्वे सदरल हुसैन बेजहूरिल कायम इलाही अजीम अमलो इबादत नु कबूल फरमा जिड़े अपने आप नु अल्लाह और चौदह दा मोहताज समझदे हो उहे आमीन आखे जे नहीं समझते हो ना आखें इलाही मेरे अजीज़ा भाइयों की सायु मेहनत इंतजाम व इंसराम लंगरों ने आज मंजूर व मकबूल अमवात नु मगफिरत फरमा दरजात बुलंद फरमा जितने मोमिनीन मोमिनात जो जो हाजात घिन के जिक्र पाक तशरीफ फरमाहिन पूरे फरमा तकलीफा मुसीबतां परेशानियां बीमारियां दूर फरमा अलीयुन वलीउल्लाह पढ़न वाला दी हिफाजत फरमा सादात और मोमिनीन दी इज्जत व नामूस दी हिफाजत फरमा इमाम हक दा जल्दी जहूर फरमा जिड़े चुप कर गए हो कहीं मौलवी ना उठी जू हो लगता तो मैं कोई में कोई मौलवी गोली खड़े हो मौलवी आप टंगा खड़ा हो सी तो आपको मैं को क्या छोड़ूँ इलाही वारिस दा जल्दी जहूर साड़ी सीरत साड़ी सूरत साड़ा अमल साड़ा किरदार भी ऐसा बना मौला दी ज़ियारतों मुशर्रफ हो रब्बना तकब्बल दुआ इन्नका अंतस समीउन अलीम रब्बे सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद सलावात अज़ीम इबादत दी कबूलियत वास्ते मिल के सलावात करो नारे
मौला तेरी जिंदगी करे, अपने अपने मरीजों की शिफा वास्ते सलवात पढ़ो। अमवात दी मगफिरत वास्ते सलवात पढ़ो। ताजीले जहूरे इमाम वास्ते सलवात पढ़ो। पाक रसूल और मौला अली अलैहिस्सलाम दा मुश्तरका फरमान है कि जेड़ा साढ़े उत्ते पांच दफा दरूद पढ़े उंदा दिल नरम हो जाता। मैं पांच दफा दरूद पढ़ाए पाकां दे उत्ते, जेका दिल च छाती पाओ तो दिल नरम होया हो गया। दरूद पाक नाल जैंदा जैंदा दिल नरम होए, एक ही कदम अगां उठी। जैंदा दिल नरम नहीं थी आओ कदा ही ना। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الكريم أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين أما بعد فقد قال نبينا الأعظم وخطابه المتقن يا علي حبك إيمان صلوات हज़रत अब्दुल्ला तुहाडे और मेरे चौथे इमाम कोलू तशरीफ घिन्ना है। आखन लगे यमन अल हुसैन, हुसैन दा चन, ये जड़ा अल्लाह ने यूनुस नबी नू 40 दी रात मछली दे पेट च बिठा के समंदर दियां गहराइयां दी सैर करवाइए, ये कोई वजह तुहाडे डाडे अली दी है? जड़ा या अली नाक्सी वहाबी हो सी, गल जहनी चाहिए। इवें समझो मैं कुरान खड़ा पढ़ दा, जेड़े कुरान पढ़ते हो तर्जमे वाला, ये 40 दिन रात अल्लाह ने मछली दे पेट च हजरत यूनुस नबी नू रख के खुले कमरे दे दरवाजे बंद कर दियो,
ਤੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹਾਂ ਮਾਂ ਦਾ ਥੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਮਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਜਾ ਆਏ ਸਿਰ ਤਾਂ ਹਲਾਓ ਤਰੇ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਜੀ ਮੈਂ ਪਸ਼ਤੋ 'ਚ ਗਾਲ ਕੀਤੀ ਮਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ ਤੁਹਾਡਾ ਡਾਡਾ ਅਲੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਚੌਥੇ ਮਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾਮ ਵਜ੍ਹਾ ਮੇਰਾ ਡਾਡਾ ਅਲੀ ਹੈ ਉਸ ਕੇ ਵਜ੍ਹਾ ਬਣੀ ਹਰ ਚਿਹਰਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੇ ਵਜ੍ਹਾ ਬਣੀ ਅਜ਼ੀਮ ਜੁਮਲਾ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਇਮਾਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਯੂਨੁਸ ਨਬੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਬਈ ਨਬੂਅਤ ਗਿਣਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹ ਜੈ ਕੋ ਨਾਮ ਅਲੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉੱਚਾ ਨਾਰਾ ਹੈ ਦਰੇ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਬੂਅਤ ਗਿਣਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਲੀ ਉਨ ਮੈਂ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਗਾਲ ਨਾ ਖੜਾ ਕਰੇਂਦਾ ਨਬੀ ਦੀ ਗਾਲ ਖੜਾ ਕਰ ਮੌਲਵੀ ਨਾਲ ਆਪ ਮੁਕਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਨਸ ਨੇ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇਨਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉਲਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਨਸ ਨਬੀ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਏਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਾ ਏਡੀ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲਾ ਏਡੇ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਏਡੇ ਮਕਾਮ ਮਰਤਬੇ ਵਾਲਾ ਮਨ ਹੋਵਾ ਉਹ ਅਲੀ ਹੇ ਕੌਣ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕੋਈ ਇਨਕਾਰ ਹੈ ਸਾਈਂ ਪਰ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਸੀ ਭਾਈ ਏਡੀ ਜਿਹਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਦੇ ਇਕਰਾਰ ਤੇ ਮੇਰੀ ਨਬੂਅਤ ਰੁਕ ਗਈ ਹੈ ਮਨ ਹੋਵਾ ਉਹ ਅਲੀ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣਦਾ ਬੈਠੇ ਬੇਸਾਫਤਾ ਯਾ ਅਲੀ ਆਖਸੀ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਨਬੀ ਦੀ ਪਸੰਦ ਨਾ ਆਈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯੂਨਸ ਜੁਮਲਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਇ ਨਾ ਥੀ ਵੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯੂਨਸ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉਲਾ ਤੈਂ ਪੜ ਗਿਣਨਾ ਹਾਈ ਅਲੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਜ਼ਮਤ ਸ਼ਾਨ ਬਾਦ ਜੀ ਪੁੱਛਿਆ ਪੜ ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਗਿਣੇ ਆ ਜੋ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਕੋ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇਂਦਾ ਕੌਣ ਪਿਆ ਹੁਕਮ ਤੇ ਕੂੰ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਕਹੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੂੰ ਕੌਣ ਆਉਂਦਾ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਨਫੀਸ ਜ਼ੈਨਾ ਵਾਸਤੇ ਜੁਮਲਾ ਨਫੀਸ ਬਣਾ ਕੇ ਆਖਾਂ ਅੱਲਾਹ ਕਹੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਮਨ ਹੋਵਾ ਕੌਣ ਹੈ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਜੋ ਅਲੀ ਕੌਣ ਹੈ ਅਬਦੁੱਲਾ ਕਹੇ ਹਾਏ ਏਡੀ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਡਾਡੇ ਅਲੀ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਦਨ ਹਾਏ ਅਲੀ ਹੁਣ ਬਲੀ ਉਲਾ ਏਡਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਹਾਏ ਹੈ ਤੇ ਪੁੱਤਰਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਕਹੇ ਹੈ ਏਡਾ ਮਕਾਮ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਦਿੱਠਾ ਇਲਮ ਇਮਾਮਤ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਦਿਲ ਤੇ ਇਹਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਮੁਤਮੈਨ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅੱਖੀਂ ਬੰਦ ਕਰ ਉਸ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਪੱਗ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਮੇਰੀ ਸਨਅਤ ਹੈ
जेले दिल औखे होवे मेरे को हवाला पूछ सकते हो। अजकल हर कै को नंबर है अब्दुल्ला जी अखी बंद कर। उस अखा बंद कीतियाँ मेरे मौला ने सजा हाथ उनकी अखी तू फेरिया फरमाया अखी खोल। अखी खुलियाँ तो वह मदीना नाई समंदर दा किनारा एक दफा नामे अली चाहो तो एक खत में कितने एक खत में रिवायत पढ़ा। एक दफा नामे अली चाहो मेरा छीवा साईं फरमाते 16,000 खत में कुरान अगला जुमला सुन सो बर्दाश्त थी वे बर्दाश्त थी वे तो मैं पढ़ा जे तुम्हारी बर्दाश्त थी मुक मने तो न पढ़ा पढ़ो अच्छा हूं पता लगता है बर्दाश्त का। छेवीं सरकार ने फरमाया मेरे डाडे अली दाना ईमान यकीन खलूस अकीदे अकीदत नाल एक दफा चाहो 16,000 पढ़ो 16,000 खत में कुरान दा सवाब मिल सी। 13 पढ़ा होया ना मौला फरमाए 16,000 खत में कुरान आम मौलवी मुल्ला 13 पढ़ा होया ना। एक दफा नामे अली दे नाम दी अजमत देख एक दफा नामे अली चावण नाल उस 16,000 खत में कुरान दा सवाब मिल सी जेड़ा खत्म मैं जाफर सादिक ने आप कीता हो। चबल न होवे ता झांगा ले आदन चगल असा दे चबल अंदाजा धोती हुई चले अंदाजा वाट अली ना रखी जालिम दा बच्चा कहें अपने जाए को टक्कर मार जैदा नबी मुकाबला नहीं कर सकते हाय है। मैं सिंध या रिवायत पढ़िए सिंध वो जड़े मुकरू हैं ना वो मेरे को लागन सोई हो तई तो असा सुना है हिक नाल हिक ये 16,000 वाली रिवायत। मैं कह अजकल तो हर कै को टच मोबाइल है दुनिया विच बंदे नेट है। मैं कह गूगल खोलना ते उन्दे उते लिख मन काला अलियन वली उल्ला मर्रतन ओए तो आपको याद आखना जेड़े हैरान थे बैठे हो लिखना पोसी मन काला अलियन वली उल्ला मर्रतन जेले मर्रतन लिख से ना ते उते अंगल मरे से सारिया रवायात ते हवाले सामने आसन छड़ा सादिक दा फरमान नहीं पाक मुहम्मद दा फरमान है 16,000 खत्म है कुरान जेड़ा जेड़ा 16,000 खत्म है कुरान दा सवाब गिनना चाहता है हाथ बुलंद करके नारा है नरी हूँ सही लालच सारा या अली आकर ना चंगा लालच है बंदा नमाज पढ़ी दी देख के पढ़न लग वे चंगी गाल है या अली अखी दा देख के या अली आखन लग वे चंगी गाल है। तो ओ समंदर दा इतना ही वदा है
इवें मैं कुछ सुनो पुराने संगती है ओ पुराने समंदर का किनारा अब्दुल्ला तो डर गया मौला आखे अब्दुल्ला डर नहीं मुश्किल कुशा अली दा पोतरा हाँ इवें घिन आया उवें घिन वैसा तेरी तसल्ली करावण आया लफ्ज बलफ्ज मेरे ते तेरे चौथे इमाम ने इन सज्जा समंदर दे पानी तो कीता इन बुलंद आवाज नाल फरमाया या हू ता यूनस ओ यूनस नबी नु खावण वाली मछली ओले लामरे इमाम सदे दे आ पखा मेडो करवाना पखा मेहरबानी हाँ वो तेरी आया याहूता यूनस यूनस नबी नु खावण वाली मछली अली दा पोतरा इमाम सजाद सदे दे आ रिवायत रिवायत मिसलिल जबलिल अजीम अजीम पहाड़ दी मानद पानी उछलन लग गया जिवें तोरा शामियाने दी बुलंदी नहीं उछलदा ढांदा उछलदा ढांदा वो छल पां जिहड़े समंदर देखायो वो पानी वाली छल तो गाल चंगी लगती पई वो पानी वाली छल आंदी वो नहीं पई है जिनते मौला खड़े वो सही वो नहीं आई वो बिल्कुल जेले पानी नेड़े छल मुक्की है ना दिखाए मेरे एडे सिर वाली मछली पानी चो में सिर बाहर कट एडिया एडिया होंदी एडा सिर जो हाथ एडिया अखी एडा मुंह वो तो अब्दुल्ला डे था गे मौला की कंड पिछू वल गए मौला फरमाए लोक नहीं मैं तेरे नाल मेरे इमाम ने फरमाया हजरत यूनुस नबी वाली मछली मेरा तेरे उते सलाम लुथुल वै सिर न हलै राशा हो ऐंदे सिर हलौता फतकल्लमत अल्लाह ने मछली नु जबान अता कीती सलाम करना मुस्तहबे जवाब देवना वाजिबे मछली खड़े हो के बोली आखन लगी वालेका सलाम या हुज्जत अल्लाह मैं कसीदा चंगा पढ़दा खड़ा सुर ये तो सोदियों बगैर बिस्मिल्लाह हजरत आखा है तो वह मछली है हूँ बुलेंदी खड़ी है इमाम जैको आखे वो बुलेंद है उस आखे मैं वह मछली है यूनुस नबी को क्यों खादा आवी आए हाय उस आखे साईं मेरा मैं तो बड़े आराम सुकून नाल समंदर दिया गहराइया विच सैर वधी करें दी आमीन अल्लाह साईं दा हुक्म पहुंचा किनारे ते आ मैं के क्यों अल्लाह के मेरा शरीफ ते नफीस नबी यूनुस आंदा पिए उनको अपने पेट च 40 दिन रात रखना ही भी तकलीफ न देवे आखिर नबी है
मैं आखे अल्लाह साईं जे नाराज ना होवे तो क्यों मेरे पेट च गरीब को तकलीफ है साईं, बड़ी तकलीफ है। वो जुमला मेरी जबान ते आखणे मेरी जरूरत नहीं होंदी क्योंकि वो नबी है। हाँ मैं समझेंदा जुमलिया नूं। अखे अल्लाह ने फरमाया बे मैं को आखे नबूवत घिननी है ता अलीयुन। पढ़ो यार फरिश्ता लिखता बैठा है। इना तो नहीं की आखे मन होवा अली कौन है जिंदी विलायत तेरी जरूरी है। मैं को पसंद नहीं आया, मैं अल्लाह को आदे मन होवा वो कौन है। बस मौला मैं किनारे ते आयो मैनू यूनुस पिया हाई एडा भला मैं मुंह खोला दू फरिश्ते आए उन्हें हजरत यूनुस पुछाया मेरे पेट ही सड़ चुका। मैं मुंह बंद करें दी ते गहराइयां च गई चेहरा ते रौनक आसी। 40 दिन रात हजरत यूनुस नबी मेरे पेट च बह के तस्बीह पढ़ते रहे ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन। मगर तौबा कबूल न थई, ज़हन बुलंद होवे। चलहीवीं रात हजरत यूनुस नबी मेरे पेट च बह के तस्बीह पढ़ी, हाथ दुआ दे बुलंद करके दे या अल्लाह जै अली दी विलायत दी वजह तू मैं को मछली दे पेट आला अजाब दिता ही भी उही अली दा वास्ता ही मैं को माफ कर दे। अली दा सदका वो जिहड़ा अली दे मुतलक अली उन वली उन्हां दे मुतलक नबी हो के थोड़ा जिहा सोचे चा अल्लाह को मछली दे पेट च सट देंदा है ते जिहड़ा ज़ालिम अली उन वली उल्ला को हराम खड़ा ते उहदे नाल के बन सी। बोलो मौला डिठा अब्दुल्ला आले पासे के हुण यकीन आए उसा के मौला मैं मन गया मैं को मदीने पूछा मैं को मरो फर मैं घिन वैसे अबरा ने एक गाल बई करूं चा। मौला आखे है मछली कित यूनुस नबी दा दौर कित मेरा दौर एडा अरसा जिंदा की मुराई है। मछली आदि मौला तुसा बेहतर जान दियो ए गल भी तुसा ही दे किते पुछते पयो। अल्लाह जे को जितनी देर रखना चाहे रख सकते। अल्लाह दे इल्मी छई इमाम चहारों दे जमाने च एक अब्दुल्ला नामी शख्स मुकरू आसी अल्लाह ने जनाब दी ताईद तस्दीक वास्ते और अलीयुन वलीउल्लाह दी हक्कानियत वास्ते मैं को आज तक जिंदगी दीती है। हुण मैं चली जा सा अलीयुन वलीउल्लाह न छोड़ी माल चला जाए दे देवी औलाद चली जाए दे देवी अपनी जान दात लग जावे ला देवी। 40 साल तो ज्यादा अरसा मेरे को जिक्र पाक करदे हो गया है। हर मजलिस च मेरी ये पुकार है कोई सुने कोई न सुने कोई सड़े कोई न सड़े बंदियां बगैर गुजरती है अली बगैर नहीं गुजरती। मिंबर हुसैन दी कसम कहें दा लगा पूछ नहीं
अली दा बच्चिया पुत है कर खिदी करो त्रै लफ्ज इन्ना अबका बका तबाका अबका माना रोवावना बका माना रोवना तबाका माना रोन नहीं आता शक्ल बनावना रोन नहीं आता इजहार गम करना है है गरीब है मजलूम है आलिया सैन यो है कर छोड़ा करी सही राजी है उना उना जय बिस्मिल्ला उना उना मकामात ते अली दिया शरीफ ते नफीस नुआ ते धियां आईयां जिथा अली दे पुत्र ही ना आया जब शर्म आवे है न करे जिड़ी पीऊ दे ओ गैरतमंद ओ धियां भैणा वाले जिड़ी पीऊ दे सामने आवन तू शर्मांदी है जिड़ी नाने दे रोजे ते अधरा तेले वेंदी है जिड़ी जन्नत उल बकी माँ दी कबर ते अंधेरे च वेंदी है कदी सोची आई वो बदमाशां दे मजमे च कीवें गई मेरे मुताले दे मुताबिक मैं तहकीक नहीं आखी हो सकता है मेरे कोल किसी दी तहकीक ज्यादा होवे मेरे मुताले दे मुताबिक जो कुछ मैं कुतुब व तारीख दा मुताला कीता है अज सत सफर है ना अज तक अली दियां नूहां ते धियां उस शहर च कैद हैं जिथां शहजादियां बन के आईं है कर छुड़ी करो आखो है सैन कूफे तू 18 दिन का सफर आई घोड़े या ऊंट के उते शाम दा 18 मंजिला एक मंजिल बई मंजिल तई एक दिन कासिद इब्ने ज़ियाद भेजा हुसैन मारा गए हुसैन दे पुत्र भिरा भतीजे भणे जे मारे गए एक बीमार पुत्र बच गया एक पोतरा है 5-6 साल दा वो बच गया किवें लफ्ज आखा असा जन्नत दे मालिक दिया नूहां ते धियां हो कैद कर गए है करी हुंडसा मदीने भेज दूं या शाम भेजूं किबला 18 दिन को वेंदड़ लगन 18 दिन आंदड़ लगन 36 दिन 12 मुहर्रम तू 12 सफर 3 दिहाड़े 12 सफर तू 18 सफर 36 दिहाड़े 18 सफर को वत सैयदादियां कूफे विचों शाम दुरवाना इतना एक जुमला है मैं सैयदा बाबू खणा हाथ बन के इजाजत दियो तो पढ़ा चा है कर छुड़ा है इन्हां 36 दिनों विच या सैयदा इन्हां 36 दिनों विच मिंबर दी कसम है जेड़े वेले इब्न ज़ियाद दा दिल आता हा मेरे सैणी दी पेशी ला जिड़ी प्यू दे सामने आवन तू शर्मांदी है जिड़ी नाने दे रोजे ते अधरा ते ले वेंदी है जिड़ी जन्नत उल बकी माँ दी कबर ते अंधेरे विच वेंदी है
आज भी ऐसे शरीफ घराने हैं जिते धियां पियों दे सामने सलाम करके लगियां। पहली पेशी मेरी सैन दी हुई है 13 मुहर्रम डू वैन 9 जख्मी भर जाया को नाल ला के ऊ तख्त दे सामने आ खड़ी है जिथा कदई बाबा बाबा मेरिया शहजादिया एक दूजे की कंड दे उते मत्था रखी खड़ियां अगू अगू खड़ी है जंजबार दी मलका बीबी से एक बिया जुमला औखा आ गया अलम अब्बास दो हथ की खड़ा हक पढ़ना चाहिए तौहीन ना सोने दे थाल हुसैन दा सर पिया होए सजे पासे दे जुल्फा खबे खबे पासे दिया सजे रीश पुत्रां भीरावां भतीजां भणेजां दा खून रला होए जिस जुमले की ते तोरे कोल इजाजत मंगी में बेशक रोवण ना आवे मगर है जरूर करनी है 12वें तक आवाज पहुंचे इंदे हाथी च खेजरान दी छड़ी है जेड़ा सच छड़ी दा सिरा इंदे हाथी च आकाए महदी ने लिखा है उंदे उते सोने दी मुठ चढ़ी हुई है जेड़ा सिरा तले है उंदे उते लोहे दा नेजा बना हुआ है हर शिया है करे ओ नेजा हुसैन दे लबा ते जाएंदा नहीं बैठा मरेंदा बैठा शिया होए ते है न करे जंजबार दी मलका बीबी फिजा जलाल चाहिए झटका दे के सुफेद वाल मुंह तो हटाने से नून वांगू झुकी हुई कमर मिसल लिप दे सिद्धी की तिस गरजदार आवाज चाहती है यबना ज़ियाद अपतर ज़ियाद दा खबरदार त्रै दफा इना लबा दी गुस्ताखी की थी है हुण ना करें मैं इना दे घर दी नौकर ते कनीजा मैं देखती रही हाँ इन्होंने लबा नू मुहम्मद चुमदा इन लबा नू बतूल चुमदी आई निवेर हो सकते है करो बैठे थोड़े बच्चों को गल याद हैं नविया खड़निया जोड़निया गुनाह है आइमत इल्जाम है मैं इस गुनाह नू समझेंदा इबने ज़ियाद दे शिया कोई नहीं मेरे दरबार च घिनाओ मेरी आबादी देखे अपने पीरां नूं जुड़ाओ आदन बहु वड्डा शिया तेरे जिंदान च कहते दोस्त इयो जे शिया बनाओए नकली नहीं असली दिखावे दे नहीं असली शिया 12वें दा ज़हूर नेड़े है मत्थे लगना है दो सिपाही उठे जिंदान दे दरवाजे ते दरवाजा खुले सैदा दा शेर तो कड़ियां बेड़ियां विच जकड़ा होया मिट्टी ते बैठे जानू बुलंदिन जानुआ दे उते कड़ियां वाले हाथें हाथां दे उते सारे वैन बैठा करेंदा है यो जिया शिया बन अपनी कैद दा अपनी तकलीफ दा ना हैरान हो गए दुश्मन दे दुश्मन सिपाही रो रो क्या दे बैठे अकबर दा बाबा तेरा वादा तो मैं नौकर नाल आज दी मुलाकात दा मौला कोई मेरे को गलती हुई है मैं कुछ शर्फ ज़ियारत निवे बख्शा सलाम मिले जवाब मिले क्यों आयो इब्ने ज़ियाद ने बुलाए अदल लानतुल्ला अलैह अल्लाह लानत करे मैंने क्यों सोचा सा आके से तो कड़ियां बेड़ियां बहन ते आ गया पूंज के टूर पिए बाजार कूफा विच गुजरे तबल नाच गाने खुशियां
नवे कपड़े आदे ना ईद उल फितर ना ईद उल जुहा ओ शिया ओ रोवन वाला ये खुशियाँ कैसी हैं आदन करबला जंग थे यजीद द मुखालिफ बादशाह मारा गए कड़ियाँ ले हाथ वदा कह दे माँ इसमहू मरीजन अले द ना के है आदन नाम आई हुसैन हाथ बुलंद कर कह दे अल्लाह शाला मदीने आला ना होवे मेरा मुर्शिद ना होवे औखे मोड़ ते आ गया माफ कराए दरबार दा मेन दरवाजा आ गया इत्थे त्रै दुआई मंगदारा दा जदे मैं जुमले पढ़ा पहली दुआ शाला शरीफ कैद ना होवे आमीन आपको अगर कोई शरीफ कैद हो वने नाल धिया भेणा कैद अगर कहीं शरीफ नाल धिया भेणा कैद हो वन कोई जानन वाला आखा दुखा जुमला इंदे दोवें कदम अंदर आयन बिस्मिल्ला दरबार सारे मुसलमान कुर्सियां तो उठन इशारा कर कह दन ओ देखो ही दौर दबों वड़ा शिया आ गया हसनी हुसैनी आ गया अभी उबैदा दा पुत्र मुख्तार सकफी आ गया गैरतमंद पड़दा खड़ा हर कै मुख्तार दना सुने पर जीवे अली दी धी सुने उच्चे रोनी है मेरी सैन हकल मार क्या दे अम्मा ओ दुआ कुन जमीन शिकाफ ताबे शवद अम्मा दुआ मग जमीन फट जावे मैं आलिया मर जावा फिजा पिछा तेरे क्या दे सैन करबला भिरा मारे नी पुत्र मारे गए नी भतीजे भणे जे मारे गए नी मेरावा दियां लाशां ते घोड़े भजदे रहे नी यारां दी रात होवे शिया ते है न करे यारां दी रात लुटी दी रह गई मौत नी वी मंगी हुण कोई वड्डी मुसीबत आई ये मौत पई मंगदी है बीबी दी ढा निकली है हकल मार क्या दी अम्मा ओ कोई शक नहीं तकलीफ करबला दिया दियां मगर करबला मैं को जानन वाला पहचानन वाला कोई ना ओ दरबार दे दरवाजे दो देख मेरा मुख्तार आंदा पिया मेरे सर ते चादर दो वैन होर मेरे हिस्से दी कौम मुकान हो गई आवाज़ां दे न घबरा देख सो मैडो जेंदी तौहीद बचावण कीते तौहीद रिसालत बच गई दीन इस्लाम नमाज रोज़ा आपे बच गया जेंदी तौहीद बचावण कीते सारे दुख बर्दाश्त कीते नी ओ अल्लाह तेरे पर्दे दा मुहाफिज न घबरा मुख्तार सामने आ गए इब्ने ज़ियाद आदे मांग कोई शय मंगनी है औखा वे आदे एक घोड़ा घोड़ा आवाज आंदे किन वैदा करबला क्यों सुनिया मेरा मुर्शद हुसैन आया होए मैं मौला दे कदम चुम के वाला सा बजुर्गों का बैठ पड़ा चा जीवें सज्जाद ते बाकर दे दरमियान साढ़े त्रै साल दी जख्मी करना वाली मासूमा खड़ी आई ते पिओ दा ना सुनिया सी हकल मार क्या दे सज्जाद
इसे कई दिन आख इब्ने ज़ियाद को लो पूछ दे मैं थक पया सज्जाद भिरा हौसला चलो एक मैन नाराज ना हो सो जालिमा एडा पंध क्यों करें दे ते को हुसैन इथाई मिले ना ना दरा यमीनन व शमाला सजे खबे डिठ दादे कह दी समझ के मजाक कर रहे हैं। अगर मेरा पीर होया तू जमीन ते होवे आओ तख्त होया इजाजत है सर दी जुमरा जी में पढ़ा तो जालिम हकर मार कर दे मुख्तार नजद मन बया मेरे नेड़े थिया हाथ नाल नहीं ओ नरम दिल दादा खेज राम दी छड़ी ना रुमाल हटाए हकर मार के दे सुनिया रे हुसैन मेरा मुर्शिद मैं लग दवा का मेरा पीर नहीं नहीं उन्दे तगाजी जैं भिराएं वत ख्याल है इसना कड़ियां वाले हत्ता ते सर चाग देस है निकल सी ना हर बंदे दी इबादत होवे सी आदे इंदा जिसम जैं मकाम ते पिया होवे इस सर मेरे नाल ले सी मुँह नाल मुँह मिलाए हकल मार के दे शहीद अल्लाह दे ना ते रज़ा अकबर दा बाबा तू है मोहर नबुवत दा सवार तू है बतूल दा चन हुसैन दे लब हले नवाज़ां दे तेरा पीर मया जे हुण ते है नहीं कीती हुसैन मया जेले पता लगे मुख्तार नूं मेरा इमाम मारिया गे जल्दी जल्दी हुसैन दा सर तख्त दे उत्ते रखाई सी कड़ियां वाले हाथ बुलंद करके दे अल्लाह अकबर दौड़ के सिपाही को तलवार खसी दौड़े मैं इब्ने ज़ियाद नु मारा तलवार मरे दा पिया या कांड दे उत्ते दो कड़ियां वाले चाचा जंग ना करे ओई जंग इज मेरी भेड़ नहीं नहीं अल्लाह वास्ते चाचा तलवार उतई रुक गई पिछा डिठे सरत रोंदा खड़े चिट्टी डाड़ी लोहे दियां कड़ियां बेड़ियां चला चा कह दी चाचा तैं सड है हाँ मैं सड है तलवार बुका छोड़ी कड़ियां वाले हाथ ना पलायने अकल मार के दो रत रोवन वाला कह दी मैं को अल्लाह देना ए जो दुश्मन दे दरबार च तू मैं को चाचा सदे दे तू कोई सजा दे सैयदा दे मैं सजा दा अखी बंद कर मेरी कण पिछुआ दी दिया